तो भाई स्नो ड्राइव का डे 2 और ये स्नो ड्राइव से स्नो स्टॉर्म में तब्दील हो गई है। ये देख सकते हो आप, जुगनी बिल्कुल काले से सफ़ेद हो गई है, जैम पैक है एकदम, कुछ नहीं दिख रहा है। ये गोलू देखो, ये गोलू अपनी गाड़ी साफ़ कर रहा है। तो हाँ, जो कोई भी भाई अगर यहाँ आने का कोशिश कर रहा है या आना चाह रहा है तो प्लीज़ थोड़ा सा अवॉइड करो, क्योंकि यहाँ पे अब मौसम जो है बद से बदतर हो गया है। तो हाँ, देख के आए, थोड़ा सा संभल के आए। ऑलरेडी यहाँ पे दो फुट ऊंची बर्फ़ ऑलरेडी डल चुकी है और स्टिल जो स्नोफॉल है, स्नो स्टॉर्म है, वो अपने पूरे चरम पे है। तो हाँ ठीक है, सावधान रहें और थोड़ा सा सेफ्टी के साथ ऐसी जगहों पे आने के लिए ट्राई करें।